मेरे पीठ पे है स्कूल बैग। मुझे बच्चे हम हैं कच्चे, हम चलाती स्कूटी, मेरे अब्बू बैठे पीछे। अच्छा, चलिए आपको कम से कम चलाने तो आए क्या है कि नहीं? चलाने आ गया है, सूकर बनाइए, वरना आपको तो अब भी आया है चलाने। किसको? आपको अब भी आया है चलाने। और आपको? उनको देखिए इतना छोटा मॉडल चलाना है, लेकिन पैडल नहीं पहुँचता है। पैर ही नहीं पहुँचता।